पीएम मोदी के गुजरात मॉडल पर सवाल उठाने वाले विपक्षियों को आज ये वीडियो जरूर देखना चाहिए। देश में छठ पर्व बड़े धूमधाम से मनाया जा रहा है, लेकिन आप गुजरात और दिल्ली के इन घाटों का नजारा देखिए। ये घाट गुजरात का है, जहां भाजपा की सरकार है। आप यहां पर घाट की सुंदरता और स्वच्छता को साफ देख सकते हैं। अब आप केजरीवाल के दिल्ली मॉडल का हाल भी देख लीजिए। यह हाल यमुना का है, जहां पर जहरीले झाग के बीच लोग छठ मनाने को मजबूर हैं। अब क्या वे नेता शर्मिंदा होंगे जो गुजरात मॉडल का मजाक बनाते थे? आप क्या सोचते हैं? हमें कमेंट कर जरूर बताएं।